कैसे हो सब। देखो मैं फिर से आ गई नए চ্যালেঞ্জ ভিডিও लेके। হ্যালো বন্ধুরা, কেমন আছো তোমরা? আশা করি ভালো আছো, সুস্থ আছো। আমি রিনি চলে এসেছি নতুন চ্যালেঞ্জ ভিডিও নিয়ে। तो आज का चैलेंज वीडियो देखो क्या है पता है? छींक मारना। छी छी छींक मारना। बहुत दिन से रिक्वेस्ट आ रहे थे पिगी नोज में स्नीजिंग चैलेंज करना, ठीक है। तो बहुत दिन से रिक्वेस्ट आ रहे थे, मैंने चलो बना देती हूँ। और मैं जब वीडियो बनाती हूँ एक साथ बहुत सारा बना लेती हूँ, बहुत सारा, पता है, बहुत सारा बना लेते हैं। पिगी नोज में स्नीजिंग करना और नाक में उंगली डाल के घुमाना, बताओ कैसे है। अरे देखो कॉटन ले लिया मैंने, इसको नाक में ऐसे घुमाऊंगी, ऐसे मैं फिर छींक मारते रहूँगी, मारते हुए देख लेना। छी छी नाक पकड़ के नाक से नहीं निकलेगा। चलो कोई बात नहीं, करते हो, ठीक है, मज़ा आएगा शायद। और वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, कमेंट करना, शेयर करना, ठीक है। तो चलो, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, ठीक है। चलो, अरे जो देखो कॉटन डाल रहे हो ना इसमें, एक मेरे को मतलब एक कॉटन कान में और नाक में जब डालते हो ना तब मेरे को आँख अपने आप ही बंद हो जाते, पता नहीं क्यों। आप सबका होता है क्या? मेरे को कमेंट करके ज़रूर बता देना, ठीक है।